जीको। दोस्तों, आप इसे दुनिया का सबसे बेहतरीन छिपने वाला जीव कहें तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि ये पेड़ पर इस तरह से छिपता है कि इसे ढूंढ पाना बिल्कुल इम्पॉसिबल होता है। इसे पेड़ पर ढूंढने के लिए आपकी आंखें बिल्कुल तेज होनी चाहिए। ये पेड़ पर लगे सूखे पत्ते की तरह दिखाई देते हैं, जिससे इसे पेड़ पर ढूंढ पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और इतना ही नहीं, लीफ टेल्ड जीको एनवायरनमेंट के हिसाब से अपना कलर भी चेंज कर सकती है।